अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ इमरान शाह, डायरेक्टर फॉर द एजुकेशनल सिस्टम खिरावाला। आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगी, अगर आप माँ बाप हैं तो भी, अगर आप टीचर्स हैं तो भी। तो अभी हम देखेंगे कि अल्फ़ाबेट क्या होते हैं। ये जो ए से जी तक हमने ABC लिखी है, इस सब को हम बोलते हैं अल्फ़ाबेट। ओके, लेकिन इस अल्फ़ाबेट के अंदर जो इंडिविजुअली एक एक अगर हम देखें, मतलब ए को देख लें या बी को देख लें, सी को देख लें, तो इसको हम बोलते हैं लेटर। यानी लेटर अल्फ़ाबेट के अंदर जो इंडिविजुअल एक यूनिट्स हैं उनको हम बोलते हैं लेटर। यानी यहाँ से लेके ए से जी तक अल्फ़ाबेट, लेकिन ए अगर सिर्फ ए को देखें तो ये एक लेटर है, बी को देखें तो एक लेटर है, और ये जो हम ए पढ़ रहे हैं ये एक्चुअल में लेटर का नेम है। लेटर का नेम ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे, इन सब को हम बोलते हैं नेम ऑफ लेटर्स। लेकिन हमारा जो असल टारगेट है वो साउंड्स है। यानी हमने जो चीज़ समझनी है वो फोनिक्स है, यानी इनकी साउंड्स क्या है। तो अभी आपने साउंड्स अच्छे से सुननी है। ए की साउंड है ए, आपने अपने माउथ को थोड़ा सा वाइड ओपन करना है, यानी थोड़ा ज़्यादा ओपन करना है। ए की साउंड क्या है ए फॉर एप्पल, ए एप्पल। ओके, बी की साउंड बी फॉर बॉल, ब बॉल। C for cat, cat, cat. C for cat, cat. यानी ख आपने बोला है ख, जैसे खोजी है ना, तो वो जो स्टार्ट में आपको साउंड नज़र आ रही है, आप फील कर रहे हैं ना ख, ठीक है। तो ऐसे ही हमने जब भी C की साउंड बोलनी है तो उसको हमने ऐसे ही पढ़ना है, यानी कैट, कैमरा। ओके, D for dog, dog. Dog. D for dog, dog. D for doll, doll. E. अब A और E की जो साउंड है उसमें थोड़ा सा फ़र्क है। वो क्या, A की साउंड में हमने मुंह ज़्यादा ओपन करना है लेकिन E की साउंड में हमने मुंह थोड़ा सा ओपन करना है सो E for egg, egg, ज़्यादा ओपन नहीं करना। ओके, E for elephant, elephant. नेक्स्ट है F for frog, frog, frog. ओके, G for goat, goat, goat. G for goat, goat. H for hen, hen. H for hen, hen. I की साउंड E होगी। आई की साउंड यानी ये वाली होगी। आई की साउंड क्या होगी ई। आई फॉर इंक पॉट, ई इंक पॉट। आई फॉर इंक पॉट, ई इंक पॉट। जे फॉर जग, जग। जे फॉर जग, जग। के की साउंड और सी की साउंड सेम ही होती है। तो के फॉर किंग, किंग। के फॉर किंग, king. L for lamb, lamb, lamb. M for monkey, monkey, monkey. N for nose, nose, nose. O for orange, orange. इसको सादे अगर इशारा देना तो ओ orange, यानी ओ, जैसे पंजाबी में कहते हैं ओ। ओके, P for पेन, पेन। जैसे हम C की साउंड ख बोली थी तो ये P की साउंड भी हम फ बोलेंगे, इस पर भी थोड़ा जोर हम डालेंगे, फ। P for पेन, पेन। जैसे फुफ्फी, फुफ्फा, तो वो जो साउंड है ना शुरू वाली फ, तो वो हम P की साउंड में वो हम प्रोनाउंसिएशन लेके आते हैं, फ। क्यू की साउंड को होगा, क्व। क्यू फॉर क्वेल, क्वेल, क्वेल। आर फॉर रेड, रेड। एस फॉर सोनी, एस फॉर स्लीप, स्लीप। टी। अब टी में भी आपने थोड़ा सा जोर लेके आना है। जिस तरह हमने
सी में और टी में, और हमने अभी एक और हमने पढ़ा था पी। तो पी में हमने फ किया था और सी को हमने ख कर दिया था, इसलिए आपने टी को ठ कर देना है। असल टी फॉर टेन, ठ ठ टेन, ठ ठ टेन। जैसे ठोकर, तो जैसे ठोकर में ठो आ रहा है ना, ठ, ये साउंड है इसकी। टी फॉर टेन, ठ ठ टेन। यू फॉर अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, सिंपली अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। ओके, वी फॉर वैन, व वैन। ये वी और डब्ल्यू के साउंड में ना थोड़ा सा आपने ये देखना, ध्यान दीजिएगा। वी में हम क्या करेंगे, लिप्स को थोड़ा टच करेंगे, व साउंड सी होगी, वाइब्रेशन सी होगी, व व व व वैन। लेकिन डब्ल्यू में हम लिप राउंडिंग करेंगे, लिप्स को थोड़ा सा राउंड करेंगे, उसमें हम वाइब्रेशन नहीं लेके आएंगे। जैसे डब्ल्यू फॉर वॉच, व वॉच, डब्ल्यू फॉर वॉच, व वॉच। एक्स फॉर बॉक्स, बॉक्स, एक्स फॉर बॉक्स, बॉक्स। वाई फॉर येलो, येलो, वाई फॉर येलो, येलो। Z for zebra, zebra, zebra. ओके, अब मैं रिवाइज करने लगूँ क्विकली। A for apple, apple. B for ball, ball. C for cat, cat. D for dog, dog. E for elephant, elephant. F for fan, fan. G for goat, goat. H for hen, hen. I for inkpot, inkpot. J for jug, jug. K for king, king. L for lamb, lamb. M for monkey, monkey. N for nose, nose. O for orange, orange. P for pen, pen. Q for quail, quail. R for red, red. S for sleep, sleep. T for ten, ten. U for umbrella, umbrella. V for van, van. W for watch, watch. X for box, box. Y for yellow, yellow. Z for zebra, zebra. अब मैं थोड़ा सा बता दूं आपको, ए बी सी यानी ए से जी तक हम बोलते हैं अल्फ़ाबेट, ओके। लेकिन इसके अंदर जो ए बी सी, इनको जब अलग अलग हम देखेंगे, यानी ए एक अल्फ़ाबेट नहीं है, ए एक लेटर है। अल्फ़ाबेट हम कलेक्टिवली सबको पढ़ते हैं, बी एक लेटर है, ओके, सी एक लेटर है। अब लेटर का एक नेम होता है, वो नेम क्या है, ए बी सी, जो आम हम पढ़ते आ रहे हैं और अभी भी पढ़ते हैं, ए बी सी, ये नेम्स हैं। ए का नेम ए है, बी का नेम बी है, सी का नाम सी है, ए बी सी डी ई एफ जी, ये सारे नेम्स हैं। लेकिन जो साउंड्स हैं वो हमने अभी पढ़ी हैं कि साउंड्स अलग होती हैं। जैसे ए की साउंड क्या होगी, ए फॉर एप्पल, एप्पल। तो ये जो थी ना, ये साउंड थी। बी फॉर बॉल, बॉल, ये साउंड्स हैं। तो हमने अभी देखा है अल्फ़ाबेट, लेटर का नेम क्या होता है, लेटर का साउंड, और एक और चीज़, ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, ए फॉर एप्पल, ठीक है। तो ये जो एप्पल है, ये वोकैबुलरी है, वोकैबुलरी, यानी इसको हम वोकैबुलरी बोलते हैं। तो ये सिंपल सी चीज़ें हैं। अगर आप प्रेप क्लास तक का सिलेबस पढ़ाते हैं या आपके बच्चे पढ़ते हैं प्रेप क्लास तक, तो आपके लिए ये बहुत रहनुमा साबित होगा, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट भी ऐसी वीडियोस हम बनाते रहेंगे।